हेलो दोस्तों, जय श्री राम। कैसे हो आप सब दोस्तों। मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूं कि फ़नी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कैसे करें, वो भी फ्री में। तो दोस्तों उसके लिए आपको जाना पड़ेगा क्रोम ब्राउज़र में। तो दोस्तों हम लोग चलते हैं क्रोम ब्राउज़र। तो हम आ गए हैं क्रोम ब्राउज़र में। दोस्तों ऐसी वेबसाइट बताऊँगा जिसमें आप बिना कॉपीराइट वाला साउंड इफेक्ट पाएंगे। दोस्तों आपको सर्च बार में जाना है। सर्च बार जाने के बाद इस चीज़ को सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद फर्स्ट वाली वेबसाइट को आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा। ये साउंड इफ़ेक्ट सारे हैं, आपको अपने हिसाब से जो भी डाउनलोड करना है वो आप यहाँ दोस्तों अनलिमिटेड साउंड इफ़ेक्ट मिल जाएगा। आप अपने हिसाब से जो भी चाहिए वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पास क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका यहाँ पास से क्लिक कर देंगे डाउनलोड। दोस्तों हमारा डाउनलोड होने लगा है, डाउनलोड भी हो गया है। दोस्तों ओपन करके दिखाते हैं। तो दोस्तों हमारा यहाँ पास आ गया है, आप लोग देख भी लिए होंगे। दोस्तों कैसी लगी जानकारी आप लोग कमेंट में बताइए और वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय श्री राम।